और साथ ही डॉक्टर लोकेंद्र शर्मा हमारे साथ हैं, सीनियर प्रोफेसर फार्माकोलॉजी। आप सबका बहुत स्वागत है, सबका अभिनंदन है। सबसे पहले डॉक्टर लोकेश शर्मा जी, आपसे शुरुआत करूंगा कि आखिरकार ये वाकई क्या कफ सिरप जो है वो सुरक्षित नहीं है छोटों से लेकर के बड़ों तक पे, और इसी वजह से राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमाम जगहों पर इस तरह की घटनाएं सामने आई है कि इसको लेने के बाद में बच्चों की तबीयत भी खराब हुई, मौतें भी हुई है, बड़ों की भी तबीयत खराब हुई है। सर, सबसे पहले तो मैं आपको ये जानकारी देना चाहूंगा कि कफ सिरप जो है जनरली, पहली बात तो बच्चों में बैन है ये डेक्सामेथासोन कफ सिरप। जी उसके बाद इसके अंदर जो डाई इथाइलिन ग्लाइकोल जो कंटेंट मिला हुआ है, वो कंटेंट जो है वो इंडस्ट्रियल केमिकल है। वो पेंट में या मोबाइल ऑयल में इनमें मिक्स होता है, ठीक है ना। वो किसी भी कंडीशन में कफ सिरप में मिलाया नहीं जाता। तीसरी चीज इंपॉर्टेंट ये है कि अपन लोग जो है बड़े हों या बच्चे हों, बच्चों को कफ सिरप दे देते हैं बिना डॉक्टर की सलाह के। जनरली जो है कफ सिरप का महत्व नहीं है। ये डेक्सोमेथासोन कफ सिरप जो है, ये जो है खांसी को, सूखी खांसी में काम आता है। वो भी एक सीरियस कंडीशन या हिमोपेटाइटिस हो रहा है या कुछ और कंडीशन, उनमें काम आता है। इसकी जगह दूसरे सब्स्टिट्यूट यूज किए जाते हैं, जैसे ब्रोंकोडायलेटर हो गया, नेबुलाइजर्स काम में लिए जाना ज्यादा बेटर है। या ऐसे कफ सिरप, ये डाइथाइलिन ग्लाइकोल जो है 0.1% भी नहीं होना चाहिए, मतलब जीरो होना चाहिए परसेंटेज। डाइथाइलिन ग्लाइकोल जो केमिकल जो मिला है, जो कई स्टेट्स में सुनने में आ रहा है, ये मिलने का कारण ये हो सकता है कि या तो ये गलती से मिल गया हो कुछ अमाउंट इसमें, या फिर ये सस्ता होने की वजह से इसको कई बार सॉल्वेंट मिला देते हैं। ये कफ सिरप में किसी भी तरह से होना नहीं चाहिए। जी। और इम्पोर्टेंट बात यह है कि ये जो इस तरह के कफ सिरप है, जनरली डॉक्टर्स की सलाह के पे लेते हैं, तो डॉक्टर जनरली इस तरह के कफ सिरप्स को अवॉइड करते हैं। ड्राई कफ, ज्यादातर ब्रोंकोडायलेटर या एक्सपेक्टोरेंट्स काम में लिए जाते हैं या नेबुलाइजर्स काम में लिए जाते हैं खांसी में। और खांसी के जो ज्यादातर इन्फेक्शन होते हैं वायरल होते हैं, जनरली सेल्फ लिमिटिंग होते हैं, अपने आप धीरे धीरे ठीक हो जाते हैं। इसलिए ये सबको जानकारी होना जरूरी। और किसी भी सब सिरप से जरा सा भी साइड इफेक्ट हो, तो आपको देश में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नेशनल फार्माकोविजिलेंस प्रोग्राम चल रहा है, उसमें रिपोर्ट करना जरूरी है। इसकी जानकारी हर आदमी को, हर चिकित्सक को, हर मेडिकल स्टूडेंट्स को, हर आदमी को होना जरूरी है कि किसी भी कफ सिरप या किसी भी दवा से जरा सा भी साइड इफेक्ट हो तो वो रिपोर्ट करे। अर्लीस्ट रिपोर्टिंग होगी तो इस तरह की मौतें और ज्यादा दुष्प्रभाव और ज्यादा लोगों में दुष्प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट। लेकिन डॉक्टर साहब, आप जो बता रहे हैं बड़ा चौंकाने वाली बात है। कह रहे हैं कि इतने खतरनाक कंटेंट गलती से मिल गए होंगे, या ये दवाई में पॉसिबल हो सकता है क्या? और ये दवाई इतनी जहर बन रही है तो फिर ये बैन क्यों नहीं की गई समय पर? इसको रोक क्यों नहीं दिया गया? नहीं, ये आप कह बहुत रहे हैं सारी कि बच्चों को कंट्रीज, 2 साल से कम उम्र के बच्चों को ये पहली बात तो गाइडलाइन है, लेकिन फिर भी चार या डॉक्टर्स छह क्यों दे साल रहे हैं सर? जी 4 से 6 साल के बच्चों को नहीं दिया जाता। बच्चों को, ज्यादातर लोगों को की आदत ये होती है कि बड़ों की जो दवाइयां होती है जनरली वो हम छोटे बच्चों को दे देते हैं। तो ये पॉसिबल नहीं होता। ज्यादातर कफ सिरप जो है ओवर द काउंटर अवेलेबल है, ओटीसी ड्रग्स में कैटेगरी में आते हैं, ओवर द काउंटर ड्रग्स अवेलेबल है। तो ओवर द काउंटर अवेलेबल होने की वजह से ये क्या, बिना डॉक्टर की सलाह के हर आदमी ले लेता है। बचपन में अपन लोगों ने भी, हम लोगों ने भी कफ सिरप खांसी हुई और पी लिया। तो जी। ये जो कफ सिरप जो आते हैं, और उसमें भी ये जो केमिकल जो पाया गया है, वो किसी भी कंडीशन में इतनी ज्यादा मात्रा में अगर होगा तो उसके साइड इफेक्ट डॉक्टर होंगे, साहब, किडनी डैमेज हो जाएगी, ये हो जाएगी। तो डॉक्टर ये साहब, बिल्कुल गलत। हाँ हाँ जी बताएं। डॉक्टर साहब, आप ये करें, ये डेक्स्ट्रोमेथोर्पन सिरप जो है वो बच्चों में क्या- नहीं दी जानी चाहिए। नहीं दी जाती बच्चों फिर में। हमारे राजस्थान के डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शंस क्यों कर रहे हैं, बच्चों को क्यों दी जा रही हैं? और नहीं, ऐसा हो नहीं सकता। लिखा होगा प्रिस्क्रिप्शन, ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर लिखा है उन्होंने प्रिस्क्रिप्शन, तो वो एक एक्सट्रीम कंडीशन में दिया जाता है, लेकिन उसमें भी फिर गलत केमिकल मिक्स है ना। मेन प्रॉब्लम ये डेक्स्ट्रोमिथॉर्फेन तो इफेक्टिव है बहुत, जी, और ये कारगर है, फिर भी ये बैन है 4 साल से तो कम बच्चों आप में। एक छोटा सा लेकिन जानकारी इसके और अंदर चाहूंगा गलत सर। सॉल्वेंट मिला दिया। अब जैसे जी मान लो अपन किस इसमें गलत सॉल्वेंट मिला हुआ है, डाइथाइल ग्लाइकोल, जो कि इंडस्ट्री में काम आने वाला है, जी। जो कि पेंट इंडस्ट्री में या मोबाइल इंडस्ट्री, ये मोबाइल ऑयल इंडस्ट्री में काम आने वाली चीज है। वो गलती से मिला है, जानबूझ से मिला है, लो कॉस्ट वाली वजह से मिला है, ये सब जांच करनी है। लेकिन लेकिन क्या इस सिरप में ये आया है सर? हाँ आया है, डेफिनेटली 48% आया है, जो तमिलनाडु में प्रूव हुआ है या कुछ जगह प्रूव हुआ है, तो डेफिनेटली गलती तो है ही इसमें। तो दवा इंडस्ट्री की में इस तरह से ये चीजें कौन सा हुई है। कंटेंट आप बता रहे हैं सर? जो पेंट डाइथाइलिन डाई, इथाइलिन ग्लाइकॉल, अच्छा, डाई इथाइलिन ग्लाइकोल, ग्लाइकॉन। हाँ ये कंटेंट अगर मिला हुआ है, तो ये हमेशा, जैसे हनी है या दूसरे कंटेंट है या अमोनियम क्लोराइड, ऐसी दूसरे कंटेंट जो बिल्कुल ठीक है फ्रेंडली सर। हैं,
या जी ग्लिसरॉल है वो मिलाया जाता है। ये कंटेंट जनरली इंडस्ट्रियल केमिकल है, ये मिक्स हो रहा है, तो इसका मतलब ये तो चाहे बड़े हों चाहे छोटे हों, ये तो सबकी ठीक है किडनी सर। डैमेज करेगा, जी ये तो सबके ही नुकसान करेगा। ठीक है सर। ये बड़े छोटे के तो है ही नहीं, ये केमिकल अगर सबको मिक्स है नुकसान करेगा। और मैं ये तो सबको राजस्थान नुकसान वाली करेगा। वापस राजस्थान वाली बात पर भी आऊंगा सर। क्या राजस्थान में जो खांसी की दवाई जिसे लेकर के लगातार आरोप भी लग रहे हैं वो सुरक्षित है कि नहीं, उस पर भी बात करूंगा, लेकिन पहले मैं राजस्थान में बाकी तो के खांसी की मेहमानों से दवाई एक की एक जो टिप्पणी रिपोर्ट ले आई लूं। है, रिपोर्ट में तो कहीं कंटेंट ये है ही नहीं। ये कंटेंट इवन वर्ल्ड में कहीं पे भी 0.1% भी अगर ये मिल गया कंटेंट किसी भी दवा में, तो वर्ल्ड में WHO ने वार्निंग दे रखी है, बैन हो चुकी है, बहुत सारी कंट्रीज में बैन हो चुका है ये सिर्फ। उसकी वजह यही है कि इसका जो सॉल्वेंट है वो गलत है, सॉल्वेंट गलत मिला गया। जैमिनी साहब जैसे ये करके ठीक है सर। सर मैं आ रहा हूं हाँ। वापस में। जैमिनी साहब एक एक टिप्पणी में सबके ले लूं। जैमिनी साहब।